नमस्कार मंत्र न्यूज लाइव में समाचारों ने साथे हूं छु कामेश चौकसी आपनो हार्दिक स्वागत अने शुरुआत करीशु महत्वना समाचार थी। आपना सरदार सौना सरदार कारण के आजे सरदार पटेल नी जन्म जयंती छे अने तेने लईने केवड़िया में राष्ट्रीय एकता दिवस नी उजवणी चाली रही छे। महत्वनी वात ए सामे आवी रही छे के केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह खास आ कार्यक्रम में हाजरी आपशे। कार्यक्रम नी जो बात करवामां आवे तो सरदार पटेल नी प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करशे। एकता परेड में अमित शाह खास उपस्थित रहेशे। आ उपरांत अन्य कार्यक्रम नी जो बात करवामां आवे तो आंतरराष्ट्रीय स्तरे रमत विजेता पोलिस कर्मीओनुं आ प्रसंगे सन्मान करवामां आवशे। एकता परेड में बेन्ड प्लाटूननुं प्रदर्शन योजाशे। आ उपरांत सशस्त्र दळोनी साइकल रेलीनुं पण आयोजन करवामां आव्युं छे। चार राज्योनी पोलिसनी मोटरसाइकल रेली पण योजाशे। परेडनी विशेषतानी जो वात करवामां आवे तो परेडमां मार्शल आर्टनुं पण निदर्शन करवामां आवशे। स्कूल बेन्ड पण परेडमां भाग लेशे। आ उपरांत सांस्कृतिक कार्यक्रमनी एकता दिने कार्यक्रममां प्रस्तुति कराशे। આજે સમગ્ર દેશ સરદાર પટેલની જન્મજયંતિ ઉજવી રહ્યો છે તેને લઈને કેવડિયાથી મહત્વના સમાચાર। કેવડિયામાં એકતા દિવસની ઉજવણી કરવામાં આવશે। રાષ્ટ્રીય એકતા દિનની ઉજવણી થશે અને જેને લઈને ખાસ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે। કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ હાલ ગુજરાતમાં છે અને તેઓ કેવડિયા ખાતે એકતા દિવસની ઉજવણી કાર્યક્રમમાં ખાસ ભાગ લેશે। કેવડિયા ખાતે ખાસ કાર્યક્રમનું જે આયોજન કરવામાં આવ્યું છે, એકતા દિન પરેડનું જે ખાસ આયોજન કરવામાં આવ્યું છે તેને લઈને ગઈકાલથી જે તૈયારીઓનો ધમધમાટ શરૂ થઈ ગયો હતો, આજે વહેલી સવારથી પણ કાર્યક્રમની તૈયારીઓને અંતિમ ઓપ આપી દેવાયો છે અને ટૂંક સમયમાં અમિત શાહ ખાસ કરીને આ કાર્યક્રમમાં જોડાશે। અમિત શાહ હાલ ઉપસ્થિત થઈ રહ્યા છે। દ્રશ્યોમાં સ્પષ્ટપણે જોઈ શકાય છે કે અમિત શાહ કેવડિયા ખાતે ખાસ કાર્યક્રમમાં એકતા દિન પરેડના કાર્યક્રમમાં તેઓ ખાસ હાજરી આપશે। અમિત શાહ હાલ કેવડિયા પહોંચ્યા છે અને સૌ પ્રથમ કાર્યક્રમની જો વાત કરવામાં આવે તો સરદાર પટેલની પ્રતિમાને તેઓ પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરશે। આપણા સરદાર સૌના સરદાર થઈ ચૂક્યા છે કારણ કે સમગ્ર દેશ આજે સરદાર પટેલની જન્મજયંતિએ નતમસ્તક થઈ અને તેમને ભાવવંદના કરી રહ્યો છે। કેવડિયા ખાતે રાષ્ટ્રીય એકતા દિવસની ઉજવણીનો ખાસ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે જેને લઈને વાત કરવામાં આવે તો સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી જે ન માત્ર ભારતનું ગૌરવ બન્યું છે પરંતુ સમગ્ર વિશ્વનું ગૌરવ બન્યું છે તે સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી ખાતે અમિત શાહ પહોંચી ચૂક્યા છે। મંત્રાલય ન્યૂઝ પડેપડની જાણકારી દર્શકો સુધી પહોંચાડી રહ્યું છે। અમિત શાહ હાલ સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી ખાતે પહોંચ્યા છે અને સરદાર પટેલની પ્રતિમાને તેઓ પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરશે। અમિત શાહ હાલ સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી ખાતે પહોંચ્યા અને તેની જો વાત કરવામાં આવે તો તેઓએ કાર્યક્રમની શરૂઆતનો પ્રારંભ કરાવી દીધો છે અને ખાસ કરીને હાલ તેઓ સરદાર પટેલની પ્રતિમા છે તેમને પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરશે અને ત્યારબાદ વિધિવત રીતે કાર્યક્રમની શરૂઆત કરવામાં આવશે। સરદાર પટેલની જન્મજયંતિએ કેવડિયામાં એક ખાસ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે, એકતા પરેડનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે। આ તમામ કાર્યક્રમો બાદમાં સૌપ્રથમ સરદાર પટેલને યાદ કરવાના અને અમિત શાહ તેમને પુષ્પાંજલિ તેમને અર્પણ કરી રહ્યા છે। સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી સમગ્ર વિશ્વનું ગૌરવ, સરદાર પટેલની પ્રતિમાને અમિત શાહે પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરી અને સહર્ષ નમન કર્યા છે। આ સાથે જ તેમણે ભાવાંજલિ પાઠવી છે। અમિત શાહ કેવડિયા હાલ પહોંચી ગયા છે અને કાર્યક્રમની તેમણે શરૂઆત કરાવી છે। સરદાર વલ્લભભાઈ પટેલની આજે જન્મજયંતિ છે અને સરદાર પટેલની જન્મજયંતિએ
केवड़िया खास कार्यक्रम नु आयोजन स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते अमित शाह पहुंची चुक्या छे। तेमणे सरदार पटेल नी प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करी छे अने त्यार बाद हवे विधिवत रीतना कार्यक्रम नी शुरुआत थशे। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी न मात्र गुजरात न मात्र देश परंतु समग्र विश्व नु गौरव बन्यु छे, कारण के केवड़िया खाते खास करीने आजे कार्यक्रम नु आयोजन करवामां आव्यु छे। तेने लईने जो बात करवामां आवे तो अमित शाह केवड़िया खाते पहोंच्या छे अने त्यां आगळ तेमणे कार्यक्रम नी शुरुआत सरदार पटेल नी प्रतिमा ने भाववंदना थी करी छे। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते तेमणे सरदार पटेल नी प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करी छे। वहेली सवारे केवड़िया खाते खास कार्यक्रम नु आयोजन करवामां आव्यु छे। भारतना लोखंडी पुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल नी आजे जन्मजयंति छे अने तेने लईने राष्ट्रीय एकता दिवस पर परेड नु खास आयोजन करवामां आव्यु छे। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी राष्ट्रीय एकता दिवस ना प्रतीक रूपे मनावामां आवे छे अने तेने लईने जो वात करवामां आवे तो केवड़िया खाते स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते खास कार्यक्रम आयोजित करवामां आव्यो छे। आपणा सरदार सौना सरदार आ नारो हवे न मात्र गुजरात न मात्र देश परंतु समग्र विश्वमां गूंजतो थयो छे, कारण के सरदार पटेल तेमना यशस्वी कार्यने लीधे हमेशा लोकोना हृदयमां तेमणे अग्रिम स्थान मेळव्युं छे। आजे तेमनी जन्मजयंती छे अने सरदार पटेल नी जन्मजयंती राष्ट्रीय एकता दिवस ना रूपे मनावाई रही छे। अमित शाहे स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते सरदार पटेल नी प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करी अने त्यार बाद हवे तेओ विधिवत रीतना एकता परेड ना कार्यक्रम मां जोड़ाशे। सरदार पटेल की जो बात करवामां आवे तो अखंड भारत ना सूत्रधार हता सरदार वल्लभभाई पटेल। भारत ना लोखंडी पुरुष तरीके पण तेमणे खूब ख्याति प्राप्त करेली। आजे सरदार पटेल नी जन्मजयंती छे अने केवड़िया मां राष्ट्रीय एकता दिवस नी उजवणीनो कार्यक्रम चाली रह्यो छे। मंतव्य न्यूज दर्शकों सुधी पड़े पड़नी जानकारी पहोंचाड़ी रह्यो छे। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहे स्टेच्यू ऑफ यूनिटी खाते सरदार पटेल ने प्रतिमा ने श्रद्धांजलि अर्पण करी पुष्पांजलि अर्पण करी अने बाद में हवे विधिवत रीते कार्यक्रमों की शुरुआत कराशे। केवड़िया राष्ट्रीय एकता दिवस की उजवणी चाली रही है। सरदार पटेल ने आज 146मी जन्मजयंती है जेने लईने केवड़िया राष्ट्रीय एकता दिवस कार्यक्रम मनावाई रह्यो छे। अमित शाहे लोखंडी पुरुष सरदार पटेल नी प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करी त्यारबाद हवे विधिवत रीते कार्यक्रमों की शुरुआत कराशे। आ उपरांत आ कार्यक्रम की विशेषता की जो बात करवामां आवे तो आंतरराष्ट्रीय रमतों में मेडल मेळवनार 23 पोलिस अधिकारीओ पण खास आ कार्यक्रम में जोड़ाशे। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी ना सानिध्य में खास कार्यक्रम नु आयोजन करवामां आव्युं छे। एकता दिवस नी जो वात करवामां आवे तो आजे कार्यक्रम नी विगतसर वात करिए तो एकता परेड बेन्ड प्लाटून ना परफॉर्मन्स केंद्रीय सशस्त्र दलों की साइकिल रैली चार राज्यों की पोलिस मोटरसाइकिल रैली मार्शल आर्ट निदर्शन स्कूल बैंड प्रदर्शन
અને વિવિધ સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમોનું પણ આજના દિને કેવડિયામાં ખાસ આયોજન કરવામાં આવ્યું છે. રાષ્ટ્રીય એકતા દિવસની ઉજવણીમાં કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ હાલ હાજર રહ્યા છે અને તેમણે સરદાર પટેલની પ્રતિમાને પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરી છે. બાદમાં તેઓ એકતા પરેડનું પણ નિરીક્ષણ કરશે. અંદાજિત 2 કલાક સુધી આ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે, જેમાં વિવિધ કાર્યક્રમો યોજાશે. ગઈકાલની જો વાત કરવામાં આવે તો ગઈકાલે રાત્રે જ કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ વડોદરા ખાતે પહોંચ્યા હતા અને ત્યારબાદ કેવડિયા જવા રવાના થયા હતા. આજે નિર્ધારિત સમયે સવારે 8 વાગે કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ સ્ટેચ્યુ ઓફ યુનિટી ખાતે પહોંચ્યા અને સરદાર પટેલની પ્રતિમાને પુષ્પાંજલિ અર્પણ કરી. ये भी जो एक तरह से जिसको एकता में की बात हम जब कर रहे हैं, अनेकता में एकता की बात कर रहे हैं, तो देश के कोने कोने से तमाम पुलिसकर्मी यहाँ पहुंचे हैं. ये जो सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, किस तरह से सरदार साहब की प्रतिछाया में ये जो एक कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है, किस तरह से उनकी मूर्ति, उनकी प्रस्तर मूर्ति जीवंत होकर के हम सबको प्रेरित कर रही है. और जब देश में एकता की बात होती है, अखंडता की बात होती है, अक्षुण्णता की बात होती है, उसको कायम रखने की बात होती है, तो हम सब देशवासियों का कर्तव्य तो आता ही है, लेकिन सबसे जो कर्तव्य परायण जो कर्मी हैं, वो हमारे शूरवीर, हमारे पराक्रमी अर्धसैनिक बल और हमारे पुलिस के जवान हैं, जो तमाम झंझावातों में, जो तमाम मुश्किलों में, जो तमाम तरह की कठिनाई को का सामना करने के बावजूद देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए जी जान से जुटे रहते हैं. देश के कोने कोने में इनका, इनकी जो कर्तव्य परायणता है, जो इनकी बहादुरी है, उसकी मिसाल हम सबको मिलती रहती है. और ऐसे ही कर्तव्य परायण सेना के, अर्धसैनिक बलों के और पुलिस दल के, तमाम राज्यों के पुलिस दल के जो जवान हैं, वो आज यहाँ इस राष्ट्रीय एकता परेड में एकत्रित हुए हैं. इस परेड की झलकियां पाने के लिए तमाम सारे लोग इसका इंतजार कर रहे थे कि किस तरह से ये परेड, इसकी शुरुआत होगी. और मुख्य अतिथि के तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह वहां पर पहुंच रहे हैं और उसके साथ ही इस कार्यक्रम की शुरुआत हो सकेगी. केंद्रीय गृह मंत्री का आगमन हो चुका है. महाबली में आज के समारोह के मुख्य अतिथि माननीय गृह मंत्री महोदय श्री अमित शाह जी, न्यूक्लियर सेंटर के द्वारा माननीय अतिथि महोदय का स्वागत किया जाएगा. देश प्रेम के रंगों में सराबोर यह स्थल, जहां पूरे देश में एकता की भावना को अमरत्व देने वाली विश्व की सबसे ऊंची प्रतिभा, भारत की एकता अखंडता के प्रेरक पूज्य सरदार के विचारों को जिन्होंने आत्मसात कर भारत की सेवा और सुरक्षा के लिए जो सदैव कटिबद्ध हैं, वैसे माननीय गृह मंत्री महोदय यहां पर पधार रहे हैं. माँ भारती की सुरक्षा के लिए
सदैव कटिबद्ध और समर्पित ऐसा एक अविचल व्यक्तित्व यानी भारत देश के माननीय गृह मंत्री महोदय श्री अमित शाह जी आज इस राष्ट्रीय एकता दिवस पर यहां पधार चुके हैं। सहृदय स्वागत अभिनंदन है माननीय गृह मंत्री महोदय श्री अमित शाह जी का आज इस मंच पर। राष्ट्रीय एकता दिवस प्रेम सलामी देंगे जनरल सनोट समारोह में राज्य पुलिस केंद्रीय अर्धसैनिक बल केंद्रीय पुलिस संगठन एवं यूनियन टेरिटरीज का ध्वजवाहक दस्ता यहां पर आ चुका है और ये अनुभूति दे रहा है कि हम एक हैं, हम साथ हैं, हम अखंड हैं। देश की एकता के प्रति अपनी निष्ठा दर्शाते हुए कदम से कदम मिलाकर शान से आगे बढ़ता यह ध्वजवाहक दस्ता जिसमें 29 राज्यों से 8 यूनियन टेरिटरीज 17 केंद्रीय अर्धसैनिक बल एवं केंद्रीय पुलिस संगठन के 54 ध्वज शामिल हैं। इन 54 ध्वज वाहकों के हाथों में लहराते यह प्रत्येक ध्वज अपने आप में अनेकों वीर गाथाओं को समेटे हुए देश की एकता एवं अखंडता को बनाए रखने हेतु संकल्पित है। निवेदन है राष्ट्रध्वज के आगमन पर राष्ट्रध्वज के सम्मान में अपने स्थान पर खड़े हो जाएं, वर्दीधारी सैल्यूट करें। राष्ट्रीय एकता को कायम कर पूज्य सरदार ने भारत के सुनहरे भविष्य का सपना देखा था। आज इस दिवस पर हमारे साथ मंच के समक्ष दाहिनी और बाईं ओर भारत का भविष्य उत्साह से जुड़ा है यानी बच्चे भी आज राष्ट्रीय एकता परेड का हिस्सा बने हैं।
तो माननीय गृह मंत्री महोदय से अनुरोध करते हैं वे उपस्थित सभी के साथ पूरे भारत देश को एकता की शपथ दिलवाएं। उपस्थित सभी अपने स्थान पर खड़े होकर दाहिना हाथ आगे करके शपथ ग्रहण करें। मैं सत्यनिष्ठा से शपथ लेता हूं कि मैं राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वयं को समर्पित करूंगा और अपने देशवासियों के बीच यह संदेश फैलाने का भरसक प्रयत्न करूंगा। मैं यह शपथ अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूं, जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता एवं कार्यों द्वारा संभव बनाया जा सका। मैं अपने देश की आंतरिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपना योगदान करने की भी सत्यनिष्ठा से संकल्प करता हूँ। हमारे संविधान एवं देश की आंतरिक सुरक्षा के प्रति कटिबद्ध यह ध्वज वर्षों की सेवा, शौर्य, कर्तव्य निष्ठा, पराक्रम एवं शहादत व श्रेष्ठता और गर्व का प्रतीक चिन्ह भी है। किसी भी तरह की आफत या महामारी देश के प्रति हमारी निष्ठा और हौसलों को डिगा नहीं पाएगी, क्योंकि हमारे जाबाज जवान सरदार पटेल की दृढ़ इच्छा शक्ति एवं दूरदर्शिता से प्रेरित होकर अपने देश के प्रति समर्पित है और आज राष्ट्रीय एकता परेड के अवसर पर अपने शौर्य प्रदर्शन एवं परेड की संक्षिप्त प्रस्तुति करेंगे।
मन से गुजरेंगे। तो केवड़िया खाते खास कार्यक्रम नु आयोजन करवामां आव्युं। अमित शाहे सरदार पटेल ने प्रतिमा ने पुष्पांजलि अर्पण करी, एकता ना शपथ लेवड़ाव्या अने हाल एकता परेड नो कार्यक्रम यथावत छे। अप्रतिम प्रतिमा के चरणों के समीप मां भारती के